वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग वीडियो। तो गाइज़ मैं घर से आया, ब्लॉग रास्ते में शूट किया, बस ब्लॉग में आवाज़ ही नहीं आया, पता नहीं क्या हो गया गाइज़। तो मैं आया हूँ गाड़ी का टायर चेंज कराने आगे का। तो मैं अभी यहाँ से मेरे को टायर लेके जाना पड़ेगा, फिर यहाँ से मैं दूसरी जगह चेंज कराऊँगा। आगे का टायर मैं पता किया हूँ, नंबर मेरा टायर का 90-90-17 है, जो कि प्राइस मेरे को बता रहे हैं 2000 समथिंग। तो गाइज़ दिखाते हैं, लेते हैं टायर लेने गए हैं भैया, तो उनको समय लगे आधे घंटे का, मैं वेट करूँगा। ये सामने शॉप रहा, आप लोग भी आ सकते हैं, अच्छा खासा सीन है। ये आपका पीछे ले रोड में पड़ता है, एटीओ के बगल में से रास्ता आता है गाइस। तो चलते हैं, टायर का वेट करते हैं, टायर लेते हैं, फिर चलते हैं चेंज कराते हैं गाइस, क्योंकि भाई इसमें बरसात आ चुका है। तो गाइस टायर ले चुके हैं भाई, अब जाते हैं चेंज कराते हैं। पहले तो भाई बिल फटा, क्या ही कर सकते हैं, बिल तो फटेगा, बट मेरे को इस टायर में और इस टायर में बहुत फ़र्क है, क्योंकि ये सीएट का है और ये एमआरएफ का है। अब देखते हैं बेस्ट कौन है, इसका ग्रिप भी मेरे को सही लग रहा है थोड़ा। चलते हैं पता कर लेते हैं, पहन लेते हैं गर्दन में, फिर खर्चा बहुत है बाइक एक गाइस। आगे का टायर का जिस हिसाब से कंडीशन है ना, उस हिसाब से तो भाई क्या ही बता दूँ मैं। गाइस इसका पहले तो कराते हैं, और पता नहीं यार वॉइस नहीं आ रहा गाइस, आ रहा हो तो बताना, नहीं तो फिर मेरे को वॉइस ओवर करना पड़ेगा, म्यूजिक कुछ गाना पड़ेगा गाइस। लगता है माइक चेंज करना पड़ेगा, पता नहीं क्या हुआ यार इस माइक का, समझ नहीं आ रहा मेरे को गाइस। तो टायर देखो ये लगी, हाँ तब का गाइस। और इधर जुगाड़, इंडिया जुगाड़ में चल रहा अपने आगे, डबल स्टैंड नहीं है भैया के पास, तो लगा दिए रॉड, अगर खुलापन टायर है। तो यहाँ पे टायर बस छोड़ा रहे हैं मार के, और देखते हैं कैसे कैसे भाई, बड़ा प्रोसेस हार्ड है इनका। है ट्यूब में, ट्यूबलेस टायर है, बट रिम का बेंड हो गया है ना, तो गाइस थोड़ा यारो ध्यान दे लेना, बतिया चलो पूरा फोड़ फाड़ मत दा, पता जाए बहुत बड़ा उड़ा दे बम मत है। कितना बा सही बता रहे हैं, पता चले बहुत उड़ा दे फड़ाम से। सो गाइस अपना टायर तो हो गया है फिट, देखते हैं, माखन भारी लग रहा है यार, नया टायर हो गया ब्रांड न्यू। देखते हैं अब क्या कैसा गाड़ी का सिचुएशन और भक्ति कैसे, ये जो एक्स्ट्रा बढ़ा है ना ये कट जाएगा, चल जाएगा। तो गाइस ब्रांड न्यू टायर फिटिंग कराने के बाद निकलते हैं अब घर, समझ गए, चलते हैं गाइस घर, टायर और फिट हो चुका है, लाइट खाली हो गया, करेंगे अपन आराम से। हाँ बंद ब्लॉग को करते हैं एंड, और ये छोटा सा ब्लॉग, आई होप आप लोग को ब्लॉग में मज़ा आया हो। बट चलते हैं घर,
ये मैं बैडन जाऊँगा तो देखता हूँ कि बैडन का ब्लॉग तो भाई देखते हैं।